जे 10 पीस लेगा सिर्फ मिल जाएगा 600 रुपए का पीस। 600 का एक पीस, 18,000 का पर पीस है। ज्यादा पो गया तो 18,000 गया। सर देखो फिर किस्मत की गल है, पाइनएप्पल ना मिल जाए तो स्प्लिट लूट दी फीमेल है, ठीक है जी। ब्रीडर जोड़ा जे इहदी डिमांड है 25,000 रुपए पेड़ दी, लेकिन सिर्फ 17,000 रुपए पेड़ दे देंगे जनाब। ए ਤੁਹਾਡੇ व्यूअर ਨੂੰ सिर्फ और सिर्फ 18,000 रेट है। अरे ना ब्रीडर है। अच्छा जी, तो ये 1000 रुपए का पीस मिल जाएगा। इसमें से जो सा मर्जी चूज कर ले, 1000 ले ले, मुनासिब हो जाएगा। अच्छा, 1000 रुपए में फिर मुनासिब हो जाएगा जी। यहाँ 750 रुपए का पीस मिल जाएगा ये वाला। अल्बानो स्प्लिट के पट्ठे ने, ठीक है जी। ए ਤੁਹਾਨੂੰ 700 रुपए पर पीस मिल जाएगा जी। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे तबीयत? अल्हम्दुलिल्लाह भाई, आप सुनाए? अल्लाह का बड़ा करम शुक्र है जी। खोलो जी पटारी की ले आके आए आज जी माशाल्लाह वीवर आयो जी, देख खोल गई मिठे चावल जी। पाइनएप्पल कनूर आ गया माशाल्लाह माशाल्लाह। ਤੁਹਾਡੇ व्यूवर वास्ते अगर कोई ਤੁਹਾਡਾ व्यूवर ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਸਕਰੀਨਸ਼ਾਟ ਸੈਂਡ ਕਰੇਗਾ। अच्छा जी, सिर्फ और सिर्फ ਬੰਦਾ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 9000 रुपया, अच्छा लेकिन 8,500 ਦਾ पेयर मिलेगा उन्होंने दोवें दोवें 8,500 दे। हाँ जी। सर माशाल्लाह अपने को जी सनकनूर आ गया है दोस्तों ਨੂੰ 11,500 रेट है, अच्छा जी, लेकिन ਤੁਹਾਡੇ व्यूवर वास्ते सिर्फ और सिर्फ 10,500 रुपए ਦਾ फाइनल मिलेगा। लो जी, शर्त है कि स्क्रीनशॉट लाजमी सेंड करना चैनल सब्सक्राइब करके। ਤੁਹਾਨੂੰ करना है। हाँ जी, ਤੁਹਾਨੂੰ कर दें या सानू कर दें। हाँ जी, हाँ जी, ए सुन लो लाजमी गल। इस तो अलावा दोस्तों ਨੂੰ माशाल्लाह येलो रिंग नेक आ गया अपने को माशाल्लाह दोस्तों ਨੂੰ सिर्फ और सिर्फ 18,000 रुपए ਦਾ पर पीस मिलेगा। दोवें जेड़ा मर्जी लवो, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਲਵੋ ਸਰ, 3 ਪੀਸ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, अच्छा अच्छा सही। ठीक है। क्वांटिटी अवेलेबल अपने को। एक ਦੀਆਂ ਪਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਦੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਇੱਕ ਕਲਾਚ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰਫ 2-3 ਦਿਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਅੰਡੇ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਦਾ ਵੀ ਅੰਡੇ ਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 1-2 ਦਿਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਜੀ ਜੀ। ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫਿਰ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ। 18,000 रुपया पर पीस मिल जाएगा। ਇਹ 18,000 ਦਾ ਪਰ ਪੀਸ ਹੈ। ਜਿਆਦਾ ਪੋ ਗਿਆ ਤਾਂ 18,000 ਗਿਆ। ਸਰ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਬਾਰਡਰਿੰਗ ਨੈਕ ਹੈ, ਇਹ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ 14,500 रेट है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ਤੁਹਾਡੇ व्यूअर्स ਨੂੰ 14,000 रुपए ਦਾ मिल जाएगा। माशाल्लाह जी, 14,000 ਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ अपने को काफी दोस्त कह रहे थे यार फीड करवाने ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਨਵਾਸੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਨਮੋਲ ਤੋਹਫਾ ਨੀਅਰ ਟੂ ਸੈਲ ਪੀਸ ਦੇ ਹੈਂਡ ਟਾਈਮ। हां जी, ਮਸਲਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸੈਲਫ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਤਕਰੀਬਨ कह लो कोई 20 ਦਿਨ ਤੱਕ इंशाल्लाह। अब्दुल्ला भाई नियर टू सेल्फ ਦਾ ਕੀ ਨੀਅਰ मतलब? टू सेल्फ है सर, तकरीबन कह लो कि सेल्फ होने वाले नहीं है, अच्छा, और 20 दिन तक का सेल्फ ने। यानी कि अद्धा टाइम फीड खाएंगे, अद्धा टाइम दाना खाते हैं। हाँ जी, दाना इंशाल्लाह यार मैं डालदा नहीं, लेकिन खाना पीना शुरू हो जाएंगे और 2-4 दिन तक। ए ਤੁਹਾਡੇ व्यूअर ਨੂੰ सिर्फ और सिर्फ 18,000 रेट है, सिर्फ और सिर्फ 17,000 रुपए का पर पीस मिल जाएगा फाइनल। लो जी, क्वांटिटी अवेलेबल अपने को माशाल्लाह जी। और निकला है जी, 34,000 रुपए का पेयर मिल जाएगा दोस्तों ਨੂੰ। वाह भाई वाह। ਤੇ ਇਹ ਬਰੀਡਰ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਹੋਣਗੇ? ਸਾਰੇ ਤਕਰੀਬਨ कह लो कि 3 साल ਦਾ ਬਰੀਡ ਕਰਦਾ ਜੀ, 3-3.5 ਸਾਲ ਦਾ। ਯਾਨੀ ਕਿ 3.5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਬਰੀਡ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਵੈਸੇ ਏਜ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਲੋਕ 2.5 ਸਾਲ ਦੇ पेयर ਬਣਾ ਕੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ। अच्छा, और ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤ ਦੇ ਬੱਚੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਔਰ ਕਾਠੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ठीक है। क्वांटिटी अपने को अवेलेबल है। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲੂ ਟਿੰਨਕ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਛੋਟੇ ਨੇ। इंशाल्लाह अगले संडे भी तो ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ इंशाल्लाह बिग बर्ड ਦੇ ਵਿੱਚ तमाम वैरायटी अपने को अवेलेबल है। बाकी कॉन्टैक्ट नंबर अपने 0324 4659 लोकेशन मेरी लाहौर जोधपुर कार्गो आल पाकिस्तान अवेलेबल है। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला भाई। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम सलाम। हाँ जी विकास भाई, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? अल्लाह का बड़ा करम शुक्र है। तुसी सुनाओ कैसी तबीयत? वधिया वधिया फर्स्ट क्लास। तुसी सुनाओ ठीक हो? अल्लाह का बड़ा करम है। जरूर जी, आज इमरान भाई देखो कॉकटेल का रश पाता इन्होंने, हर किस्म का कॉकटेल, काला चिट्टा पीला नीला। ते दसो जी इन्हां दी की प्राइस है जी? ब्रीडर ने बच्चे सारे ब्रीडर पेयर ने, बड़े खूबसूरत हेल्दी एक्टिव वाल ओके माशाल्लाह। इनो वाइट जेड़ा है इन्हां दा पेयर तुहानू मिल जाता जनाब 6,500 दा। अच्छा जी, जेड़ा कॉमन वाइट है ये तुहानू 4,500 दा मिल जाता, ते जेड़ा ग्रे च वो तुहानू 3,500 दा मिल जाता। जानदे ही बॉक्स लाने वाला हिसाब है कि थोड़ा अरसा लगेगा? बिल्कुल, ये घर दे ब्रीडर पेयर ने, अच्छा, क्योंकि मकसद के मैं सारा सेल कर रहा हूँ, क्योंकि बिग बर्ड की तरफ जा रहा हूँ। अच्छा, तो उनकी वजह तो बड़े परिंदे रख रहे हो? उनकी वजह तो जरा ये सेल कर रहे हैं। जी जी। ते अगर किसी भाई नो मकसद के ब्रीडर पेयर अंडे बच्चों के नाल चाहिए होवे तो घर भी अवेलेबल सेटअप लगा होया, अपनी पसंद आके देख सकता है। अगर कोई आउट ऑफ सिटी का बंदा है तो वो व्हाट्सएप ते वीडियो ले सकता है, उन्होंने मकसद के लाइव दिखा सकने हैं अंडे बच्चों के साथ। अगर उन्होंने कोई चाहिए तो वो भी मिल जाता। अच्छा, ते माशाल्लाह जबरदस्त हेल्दी एक्टिव ने। अगर किसी भाई नू चाहिए होया तो फिर भी मुनासिब हो जाएगा। तुहाडी रेफरेंस दे नाल जो तुहाडे चैनल दे नाल आएगा इंशाल्लाह खास प्यार मोहब्बत हो गया मीठा पा के
अच्छा जी हाँ जी ਤੇ ਫਿਰ ਮਿੱਠਾ ਪਾਓ ਨਾ ਨੰਬਰ ਤੇ ਦੱਸੋ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ मिठा जनाब पाए दा मेरा नंबर है 0300498578 0300 पूरा 4985 लोकेशन हैगी है हंजरवाल ओरिएंट ट्रेन स्टेशन लाहौर ते बाकी कोई नहीं कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान अगर किसी भाई नू चाहिए होवे कोई भी मसला मसाइल पूछना होवे तो जनाब फोन ते गलबात कर सकदा है ਉਹ ਫ੍ਰੀ ਹੈ हाँ जी ओके ਲਿਓ ਜੀ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਜਨਾਬ। अस्सलाम वालेकुम जुल्करनैन भाई वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। ये जी जुल्करनैन भाई ने ते आज लव बर्ड च रश पाता चिट्टे काले पीले नीले सारी लैन दे जी दसो जी की इन्हां दी वैरायटी है ते की नस्लां ते की कीमतां ने हाँ जी मैं वन बाय वन बताता हूँ जो मेरे पास है। ये पहले ये मैं दिखा दूँ, ये ब्रीडर है, ठीक है। 3000 रुपए का पेयर मिलेगा ये वाला रेड है ये, और यहाँ से 2000 रुपए का पेयर मिलेगा। क्रीमिनो 1500 रुपए का पीस मिल जो जाएगा। येलो में है जी जी येलो में जो है। और इसके अलावा जी इसके अलावा यहाँ पे आ जाए, हर कलर के आपने आज जो है ना लव बर्ड रखा हुआ है ये माशाल्लाह सारे ना ब्रीडर हैं। अच्छा जी तो ये 1000 रुपए का पीस मिल जाएगा। इसमें ठीक से है, जो सा मर्जी चूज कर लें 1000 ले रुपए ले का। मुनासिब हो जाएगा। अच्छा 1000 रुपए में फिर मुनासिब हो जाएगा जी क्वांटिटी में जो रहेगा मुनासिब हो जाएगा। ये सारे पट्टी पट्टे हैं, 750 रुपए का पीस मिल जाएगा ये वाला। 750 का पर पीस है जी ये हो गया। नीचे अल्बिनो ब्लैक है ये माशाल्लाह। भी 1000 रुपए का पीस मिल जाएगा। वाह भाई वाह क्रीमिनो टू डेकिनो, ये आ गया डेकिनो टू रेड आई, अच्छा जी 3500 रुपए का पेयर मिल जाएगा। 3500 का पर पेयर जी ठीक हो गया और नीचे व्हाइट जावा ब्रीडर 2500 का पेयर है। पट्टी पट्टे का 1300 रुपए का पेयर है। अच्छा जी इसमें ग्रे पट्टी पट्टा है, 1000 रुपए का पेयर मिल जाएगा। वाह भाई वाह ऑफर लागती है क्या जी जी अच्छा जी और बिल्कुल। कॉकटेल में कॉकटेल, हाँ ये कॉकटेल भी है। कॉकटेल का जोड़ा मिलेगा 4500 रुपए का। ब्रीडर जोड़ा 4500 का मिल जाएगा। अच्छा जी और इसके अलावा इसके अलावा मेरे पास घर में वैरायटी पड़ी हुई है, जिस भाई को चाहिए वो रब्ता कर सकता है। कॉन्टैक्ट नंबर है 0322433496। लोकेशन मेरी मुगलपुरा रामगढ़ बाजार की है। कार्गो अवेलेबल है। जी अस्सलाम वालेकुम अब्दुर्रहमान भाई वालेकुम अस्सलाम। कैसी तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह सर, तुसीं सुनाओ ठीक ठाक हो? अल्लाह दा बड़ा करम इस भाई ने तुसीं जानते होगे ये भी किसी तारीफ दे मोहताज नहीं ते माशाल्लाह मार्केट दे अंदर अच्छी क्वालिटी दे बर्ड लेके आंदे जी दसो जी आज विवन की लेके आए हो? पूरा मिलादा घर दा सेट भी चुक लिया मैं कहना कि खत्म करता है पहले सब तो बाद ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਚੇ ਮਾਸ਼ਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ। आइयो जी आइयो बच्चे वाले पासे आइयो क्योंकि बच्चे वाला सीजन है ਜੀ ਬੱਚੇ ਸਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਕਟੇਲ ਦੇ ਦੋ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਨੀਅਰ ਟੂ ਸੈਲਫ ਨੇ, ਜ਼ੀਰੋ ਬਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੇ ਚਾਰ ਕੋਲਰ ਪੀਸ ਜੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਕਾਮਨ ਵਾਈਟ ਦਾ ਇਨੋ ਦਾ गोल दा पीस है ਇਨੋ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰੈਡ ਆਈਜ਼ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਭਾਈ 4-4000 5-5000 ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਵੇਚਦੇ ਪਏ ਨੇ। अच्छा ਸਿਰਫ ਦੋ ਪੀਸ 5000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦਾਂਗਾ ਜਨਾਬ। दो पीस 5000 दे 5000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦਾਂਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯੈਲੋ ਰਿੰਗ ਨੈਕ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਇਧਰ ਆ ਭਾਈ क्वालिटी चेक करो, आउट क्लास क्वालिटी के पीस ने माशाल्लाह चेक करा दी मार कट के, माशाल्लाह ठीक है जी। ए चेक करो माशाल्लाह क्वालिटी चेक करो पीस, ठीक है जी। हेल्दी ये एक्टिव थल्लों भी उदा ही है माशाल्लाह, वाह भाई ठीक है ना जी। ए पीस जनाब सिर्फ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰੈਫਰੈਂਸ ਲਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ 21000 ਰੁਪਏ ਪੀਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਪੀਸ ਲਏਗਾ ਇਕੱਠੇ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ 40000 ਰੁਪਏ ਦੋ ਪੀਸ ਦੇ ਦੇਗਾ ਜੀ। लो जी हॉट डिस्काउंट हो ਇਸ गया ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਿੰਨ ਵਾਲੇ ਪੀਸ ਪਏ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ 17000 ਰੁਪਏ ਪੀਸ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। वाह भाई वाह ठीक है, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ 20000 ਦੇ ਵੇਚਦੇ ਮੈਂ 17000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਇਹ 25000 ਰੁਪਏ ਵੇਚਦੇ ਮੈਂ 21000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੀਸ ਵੇਚਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। दो लोग तो और डिस्काउंट और डिस्काउंट कर देंगे जनाब, वक्त पा देंगे और वक्त पा देंगे। अच्छा जी वक्त पा देंगे। जी माशाल्लाह कनौर चेक करो, वाह भाई पाइनएप्पल कनौर दा माशाल्लाह ब्रीडर जोड़ा जी, ठीक है जी। ए स्प्लिट डॉलीवुड दी फीमेल जे उत्ते फीमेल जे थले मेल हैगा जी, ठीक है जी। थले वाला मेल हैगा जी, पाइनएप्पल दा मेल जे ते स्प्लिट डॉलीवुड दी फीमेल जे, ठीक है जी। ब्रीडर जोड़ा जे इदी डिमांड हैगी जे 25000 रुपए पेड़ दी, लेकिन सिर्फ 17000 रुपए पेड़ दे देंगे जनाब। 17000 का 17000 रुपए पेड़ दे इकट्ठे 8000 रुपया डिस्काउंट जनाब, वक्त पा देंगे अल्लाह दे इधर आओ जनाब। मार्केट जो ब्लू ऑफलाइन ब्लू ग्रीन ऑफलाइन स्प्लिट पेल फेलो दी फीमेल है, ब्रीडर जोड़ा जे, ठीक है जी। डिमांड है पेड़ दी 3500 रुपया, सिर्फ 2500 रुपया जोड़ा दे देंगे 1000 रुपया डिस्काउंट हाँ जी। उस तो बाद अल्बानो स्प्लिट दा ब्रीडर जोड़ा जे, ठीक है जी। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜਨਾਬ, ਡਿਮਾਂਡ ਦੀ 2500 रुपया, सिर्फ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ जाएगा 2000 रुपया जोड़ा। बट ये डिस्काउंट लाते हैं डिस्काउंट जनाब इधर आओ, ठीक है जी। तो माशाल्लाह जनाब ब्लू यूविंग दे नाल हैगा जी डलीवुड यूविंग दा पेड़, ठीक है जी। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ पेड़ मिल जाएगा सिर्फ 2500 रुपए ਦਾ जनाब, ठीक है जी। 2500 हाँ जी अल्बानो ਦੇ ਨਾਲ स्प्लिट पार ब्लू ਦਾ पेड़ लगा जे, ठीक है जी। ਇਹ पेड़ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ जाएगा जनाब सिर्फ 2000 रुपए ਦਾ पेड़, ठीक है जी। अल्बानो रेड टू रेड ਦਾ पेड़ ਹੈਗਾ ਜੀ, सिर्फ 3000 रुपए ਦਾ पेड़ मिल जाएगा जी, ठीक है जी। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭੜੀ ਵਾਹ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਲੱਭੜ ਵੇਖੋ, ਅਲਬਾਨੋ ਸਪਲਿਟ ਦੇ ਪੱਠੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ 700 रुपए ਦਾ ਪਰ ਪੀਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, 700 का पर पीस 1400 का जोड़ा हाँ जी। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਧਾ ਆਇਓ ਅਲਬਾਨੋ ਸਪਲਿਟ ਦੇ ਵੱਡੇ ਜੋੜੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ 800 रुपए ਦਾ ਪਰ ਪੀਸ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, बढ़िया ही ऑफर आ ब्रीडर जोड़े, ठीक है जी। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਸ਼ਾਅल्लाह ਪੱਠਿਆਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ, ਇੱਧਰ ਆਇਓ।
ਅਲਬਾਈਨੋ ਸਪਲਿਟ ਦੇ ਅਲਬਾਈਨੋ ਰੈਡ ਆਈਜ਼ ਦੇ ਪੱਠੇ ਜੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਪੀਸ ਲਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ 1500 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ 10 ਪੀਸ ਲਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ 1250 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪੀਸ ਮਿਲੇਗਾ ਜੀ। वाह भाई ठीक वाह। है जी, क्रीमिनो के पीस है माशाल्लाह मेरे को क्वांटिटी अवेलेबल है। ठीक है जी, वही गिर जाना जी। एक पीस जो लेगा जी जनाब उन्हें मिलेगा जनाब 1800 रुपए पीस, जो 10 पीस लेगा सिर्फ 1350 रुपए पीस मिल जाएगा जनाब। लो जी 500 और डिस्काउंट हो गया, बढ़िया ऑफर। रेड आइस पेज है, क्रीमिनो पेज है, किलो पेज है। ठीक है जी, एक पीस जो लेगा 1800, ये क्वांटिटी लेगा 1350 रुपए पीस मिल जाएगा। ठीक है जी, और तो बाद माशाल्लाह जो एग्जीबिशन चेक करो, ਅੱਜ ਤੇ ਲੈਣ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ। एग्जीबिशन है हमने लैंड कम ही लैंड वाला भाव ही रह गया, हमने लैंड ना रह गया। एग्जीबिशन की प्राइस जनाब 6000 रुपए प्राइस है, सिर्फ जो ਤੁਹਾਡੇ रेफरेंस आएगा 45 रुपए जोड़ा दे दूंगा जनाब। वाह भाई चले जी, एग्जीबिशन 6000 रुपए 4500 रुपए दे दूंगा जी। ठीक है जी, माशाल्लाह कॉमन बजरी का पेड़ है, 1500 रुपए डिमांड है, सिर्फ 1200 रुपए दे देंगे जनाब। ठीक है जी, ये भी कॉमन बजरी है, भी तो 1200 दे देंगे जी। ठीक है जी, चले डाव वाइट डाव चेक करो, अल्बानो डाव माशाल्लाह बड़ा जोड़ा जे, मादी ने अंडा ही दिला दिता जे खा के। ठीक है जी, ब्रीडर जोड़ा जे, डिमांड का 8000 रुपया है। हाँ जी, ताजी थले जे शाही थल्ले डिमांड दी जनाब 8000 रुपया, लेकिन सिर्फ 5000 रुपये जोड़ा मिल जाएगा जी। ठीक है जी, उस तो बाद इधर आयो माशाल्लाह, किधर इधर है और किधर है? इधर आओ जी, इधर हाँ जी जनाब, है माशाल्लाह क्वांटिटी मेरे को काफी पई है। ठीक है जी, जोड़े दी पर जोड़े दी प्राइस जनाब हैगी है 3000 रुपया। ठीक है जी, शुरू कर लेना थोड़ा कैमरा आएंगे। हाँ जी, तो लेकिन मेरा भाई जरा 5 पैर कट्ठे ले लेगा। ठीक है जी, सिर्फ जनाब 2200 हिसाब ਨਾਲ जोड़ा दे देगा। 5 पे इकट्ठे लेगा तो 2200 का जोड़ा जोड़ा मिल जाएगा। ठीक है जी, चलो ग्रीन फिशर के पीस ने। ठीक है जी, एक जो पीस लेगा जरा उन्हें मिलेगा 800 रुपए का, जो 10 पीस लेगा सिर्फ मिल जाएगा 600 रुपए का पीस। 600 ਦਾ ਇੱਕ ਪੀਸ। 600 ਦਾ ਇੱਕ ਪੀਸ ਜਨਾਬ। ਵਾਕਈ ਅੱਜ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪਾ ਦੇ ਇਹਨੇ ਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਸਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਡਿਆ ਤੋਤਾ। जनाब इधर आओ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਤੋਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਦਾ ਮਿਲਦਾ। जनाब, इस तरह ਬੜ ਦੇਤੇ माशाल्लाह अल्बाइनो हैगी जे जावा। ठीक है, मिनी जावा बोलते हैं, वाइट जावा। उस तो बाद कॉमन है ये बैंगलाइज। ठीक है, कॉफी बैंगलाइज है, क्रस्टेड बैंगलाइज है। एक पेड़ जो लेगा उन्हें मिल जाएगा जनाब 1500 रुपए का, जो सारे पीस इकट्ठे लेगा सिर्फ 1000 रुपए का पेड़ मिल जाएगा। ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ, 1500 ਤੋਂ 1000 ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਵੇ ਇੱਕ ਪੇਰ। हाँ ਲੋ ਜੀ, ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੀ ਅਬਦੁਲਮਾਨ और जनाब साढ़े को राह काठे के जोड़े अवेलेबल है। ठीक है, वो ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੇਜੀਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਕੇਜ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਚ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਬੈਂਕ ਚਾਹੀਦੇ ਉਹ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ है 0303415144। अब्दुल नाम जी, व्हाट्सएप पे रखो जी। बहुत शुक्रिया अब्दुलमान भाई का। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई, वालेकुम सलाम, क्या हाल है? कैसी तबीयत है? दुआएं आपकी। ये जी, ये फरूक भाई हैं, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं। तो आज मार्केट में लव बर्ड की वैरायटी लेकर आए हैं और कॉकटेल में। जी बताएं जी क्या क्या है जी? हमारे पास कॉकटेल है, लव बर्ड है, अच्छा जी, अल्बिनो है, रेड आइज है। ये आपके चैनल के रेफरेंस है, जो आपके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेगा उसको हम 2700 का जोड़ा दे देंगे। लो जी 2700 का जोड़ा मिलेगा ये वाला। अच्छा जी, और इसके अलावा? उसके बाद हमारे पास डिकीनो है, वो भी 2700 का मिल जाएगा। अच्छा, उसके बाद क्रीमिनो है, वो आपको 3200 का जोड़ा मिल जाएगा। क्रीमिनो का 3200 का जोड़ा। हाँ जी, अच्छा जी, और इसके बाद हमारे पास कॉकटेल है, ये 5000 रुपए डिमांड है, ये 4500 का दे देंगे। 4500 का फाइनल जोड़ा। हाँ जी, ये 4000 का फाइनल है, 4500 का डिमांड है, 4000 का फाइनल। अच्छा, ये भी 4000 का। और इनों में से कौन सा मर्जी लें, 1500 का जोड़ा। जोन सा मर्जी लें, अपनी मर्जी का। हाँ जी, 1500 का। 1500 का जोड़ा। हाँ जी। ये तो अपने वाकई अपना ऑफर लगा दी आज तो। ग्रीन फिशरी में जोन सा मर्जी लें। हाँ, पार्ट ब्लू है, ग्रीन फिश है, और अल्बिनो ब्लैक आइज है। और इसके अलावा ये सारी वैरायटी बताए ना कौन कौन सी है? ये सारी ब्लू फिशर है, अल्बिनो है, और फिशर है, ग्रीन फिशर है, अल्बिनो और ब्लैक आइज है। तो अपना कॉन्टेक्ट नंबर बताएं। 0348 239 11 भाई। जिस भाई ने लेना उनसे रब्ता करें जी। बहुत शुक्रिया आपका। आपको